सांग माने मालिकटी जमी ता रूम डोटी खोलला से देखला कि रूम भितर से चाकरानी आसिक बेड उपर शुईला से कहला कि राधा तू आसिक कहीं मो बेड उपर शुई जाओ तो मालिकाणी कुआड़े गला से समय से कहला कि मालिकाणी अब बाहर को जाइए से कहला कि तू आसिक कहीं मो रूम शुईचु से कहला कि आपड़ जहाँ करने चाहते मो सहित करूँ आ मुझे एमती फ्री अच्छी से समय से कहला तू एमती बाजे कथा कहीं कहूँ से समय से चाकरानी कहला कि मुझे जहाँ कहूँ सत कहूँ आ तुमर मन खुशी हो आस मो पाखक से समय से मालिकटी रागिगला से कहला कि तू एमती बाजे कथा कहवाई केमी साहस कलु साइड ता स्त्री रही सबकि शुणुला से समय से मालिकटी कहला कि जल्दी बाहर की चली जा मो रूम भितर सांग मैंने आगे से चाकरानी कौन कर भिडियोटी देखा निज गर्लफ्रेंड को भल पाते भिडियो को लाइक कर निज माँ को भल पाते चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स निज नाम को लिखिक निश्चय सेंड कर पार्ट 2 वेट कर।